हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू इल्यूम बायोलॉजी। चैप्टर 18 क्लास 11th बॉडी फ्लूइड्स एंड सर्कुलेशन का 12th वीडियो आज हम लोग यहाँ पर रिलीज़ कर रहे हैं। और आज हम लोग हार्ट साउंड्स और हार्ट साउंड्स के अलावा कुछ छोटे मोटे टॉपिक्स और हैं एनसीईआरटी में कार्डियक साइकिल के बाद में, तो 3-4 कुछ टॉपिक्स है वो एक साथ हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और मेजर जो टॉपिक रहेगा वो अपना हार्ट साउंड ही रहेगा। तो अपना आज का पहला टॉपिक है ड्यूरेशन ऑफ अ कार्डियक साइकिल, यानी एक सिंगल कार्डियक साइकिल कितना टाइम लेती है। देखो हमने क्या पढ़ा था लास्ट वीडियो में, जो साइनोएट्रियल नोड है, ऐसे नोड, वो 1 मिनट में 72 इम्पल्सेस जनरेट करता है। ठीक है, हम एक जनरल नंबर ले रहे हैं। ठीक है, ये 72 नहीं होता, 72 से लेकर 80 तक वेरी करता है, पर हम एक जनरल नंबर ले रहे हैं कि 1 मिनट में 72 इम्पल्सेस जनरेट होती है। हर एक इम्पल्स रिस्पॉन्सिबल है एक हार्ट बीट के लिए। तो 1 मिनट में आपका हार्ट में 72 हार्ट बीट्स प्रोड्यूस होती है। हर एक सिंगल हार्ट बीट एक कार्डियक साइकिल को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर आया? इसका मतलब 1 मिनट में कितनी कार्डियक साइकिल्स होगी? 72। 1 मिनट में 72 कार्डियक साइकिल्स होगी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि अगर 60 सेकेंड्स में 72 कार्डियक साइकिल्स हो जाती है तो एक कार्डियक साइकिल को कितना टाइम लगेगा? तो आप कहोगे सर 60 डिवाइडेड बाय 72, नॉर्म सिंपल मैथमेटिक्स है। और जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो ये वैल्यू आएगी 0.8 सेकेंड, यानी एक सिंगल कार्डियक साइकिल को 0.8 सेकेंड्स लगते हैं। अब मैं इस 0.8 सेकेंड का हर 0.1 सेकेंड का मैं आपको ब्यौरा देता हूँ। यहाँ से शुरू किया हमने 0 सेकेंड से, फिर 0.1 सेकेंड, 0.2 सेकेंड, 0.3, 4, 5, 6, 7 और उसके बाद एक वापस ही 0, यानी कि नई कार्डियक साइकिल शुरू हो गई। तो ये ड्यूरेशन हो गया 0.8 सेकेंड्स का। मैं इन 0.8 सेकेंड्स को डिवाइड कर रहा हूँ 8 डिविजन्स में, यानी हर डिवीजन 0.1 सेकेंड को रिप्रेजेंट करेगा। यहाँ पे आपको 2 सर्कल दिख रहे होंगे, एक अंदर की तरफ जो ब्लैक कलर से डिनोट किया मैंने, ये वाला, और एक बाहर की तरफ जो रेड कलर से डिनोट किया है। ब्लैक वाला रिप्रेजेंट करेगा ऑरिकल्स को और रेड वाला रिप्रेजेंट करेगा वेंट्रिकल्स को। क्लियर? और जिसमें मैंने शेड कर रखा है वो सिस्टोल का टाइम है, वो सिस्टोल का टाइम है। जैसे कि अंदर वाले रिंग की बात करूं तो समझो यहाँ से शुरू करते हैं हम लोग कार्डियक साइकिल, यहाँ से शुरू करते हैं। तो 0 सेकंड से जो है ऑरिकल का सिस्टोल शुरू हुआ, यहाँ से ऑरिकल का सिस्टोल शुरू हुआ। 0.1 सेकेंड्स, ऑरिकल का सिस्टोल कितना चलता है? केवल 0.1 सेकेंड, यानी ऑरिकल केवल 0.8 सेकेंड में से केवल 0.1 सेकेंड के लिए सिस्टोल में रहेगा। बाकी के 0.7 सेकेंड्स जो ऑरिकल है वो डायस्टोलिक कंडीशन में रहेगा। ये पहला फैक्ट आपको ध्यान रखना है। ऑरिकल्स की अगर हम बात करें तो वो सिस्टोल शो करता है 0.1 सेकेंड के लिए और बाकी पूरे टाइम वो डायस्टोल में रहेगा। देखो ये चीज़ें एनसीईआरटी में नहीं दे रखी है ना, ये टाइम ड्यूरेशन नहीं दे रखा, बट इससे मैं आपको कोई कंसेप्ट समझाना चाहता था, इसलिए मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। तो ऑरिकल्स 0.1 सेकेंड और डायस्टोल 0.7 सेकेंड। ठीक है, अब वेंट्रिकल्स की बात करते हैं हम लोग। वेंट्रिकल्स में भी जो मैंने शेड कर रखा है आप देखना, वो सिस्टोल वाला टाइम है। अब देखो इनिशियल जब मैं बात करूँ यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ऑरिकल सिस्टोल में, क्या ऑरिकल और वेंट्रिकल एक ही टाइम पे सिस्टोल शो कर सकते हैं? पॉसिबल नहीं है। एक ही टाइम पे वो डायस्टोल शो कर सकते हैं, एक ही टाइम पे वो सिस्टोल शो नहीं कर सकते। और जैसे ही ऑरिकल का सिस्टोल इस पॉइंट पे खत्म हो रहा है 0.1 सेकेंड पे, वेंट्रिकल का डायस्टोल शुरू हो रहा है। यहाँ पे देखो आप, तो ये 0.1 सेकेंड, ये एक और 0.1 सेकेंड, ये एक और 0.1 सेकेंड, यानी 0.1 सेकेंड से लेकर 0.4 सेकेंड तक वेंट्रिकल सिस्टोल में रहा है और बाकी टाइम, पूरे टाइम वेंट्रिकल किस में है? डायस्टोलिक फेज में। यानी अगर वेंट्रिकल्स की बात करें तो 0.8 सेकेंड्स में से वेंट्रिकल्स सिस्टोल में रहता है 0.3 सेकेंड के लिए और डायस्टोल में रहता है 0.5 सेकेंड के लिए। क्लियर? ये प्रोसेस हो गए। अभी दोनों मिलाकर हो गया 0.8 सेकेंड और ये 0.8 सेकेंड। तो एक चीज़ यहाँ पे मैं काफ़ी क्लियर कर दूँ आपको कि जो पूरे कार्डियक साइकिल का 0.8 सेकेंड का ड्यूरेशन है उसमें ऑरिकल और वेंट्रिकल दोनों का सिस्टोल और डायस्टोल हो जाता है। ऐसा नहीं समझना है आपने कि ऑरिकल्स 0.8 सेकेंड अलग टाइम लेते हैं और वेंट्रिकल्स 0.8 सेकेंड अलग टाइम लेते हैं तो दोनों का मिलाकर ऐड करना है, ऐसा नहीं होता। ये दोनों साइमल्टेनियस चलते हैं, ऑरिकल्स और वेंट्रिकल्स के प्रोसेस। 0.8 सेकेंड में ऑरिकल का सिस्टोल डायस्टोल भी हो जाएगा और वेंट्रिकल का भी सिस्टोल डायस्टोल कंप्लीट हो जाएगा। समझ में आया? तो ये इस तरह से साइकिल से आप इसको समझ सकते हो। अब आप यहाँ पर जो चीज़ मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो ये है कि इस टाइम ड्यूरेशन से, यानी 0.4 सेकेंड से लेकर 0 सेकेंड तक का टाइम देखो।
ऑरिकल डायस्टोल में है, वेंट्रिकल डायस्टोल में है। बस इसी टाइम को आप कहते हो जॉइंट डायस्टोल। जॉइंट डायस्टोल वो टाइम पीरियड है जब आपका ऑरिकल और वेंट्रिकल दोनों ही जो है किस में रहे, डायस्टोलिक फेज में रहते हैं, और ये इसका टाइम ड्यूरेशन रहता है 0.4 सेकेंड्स का। क्लियर? तो ये जॉइंट डायस्टोल का टाइम 0.4 सेकेंड का रहता है, और ये दोनों ही उस वक्त क्या रहेंगे, डायस्टोलिक कंडीशन में रहेंगे। और जैसा मैंने पिछले वीडियो में भी कहा कि जॉइंट डायस्टोल के टाइम जो एवी जो वॉल्व्स रहते हैं ये ओपन होते हैं, एवी वॉल्व्स आर ओपन, और ब्लड जो है वो वेना केवा या फिर पल्मोनरी वेन से सीधा वेंट्रिकल में आएगा, सीधा वेंट्रिकल्स में आता है, ऑरिकल में ब्लड नहीं ठहरता है। समझ में आया? तो ये आपको थोड़ा सा एक समझाने के लिए मैंने ये डायग्राम आप लोगों के लिए बनाया था। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा ये कंसेप्ट। आगे बढ़ते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम की बात करते हैं। देखो स्ट्रोक का मतलब क्या हो गया, जब हम क्रिकेट देखते हैं ना तो कहते हैं कि एक बहुत अच्छा स्ट्रोक मारा है। एक स्ट्रोक मतलब एक शॉट, यहाँ समझ लो वेंट्रिकल का सिस्टोल, यहाँ समझ लो स्ट्रोक मतलब वेंट्रिकल ने सिस्टोल मारा है। तो जब वेंट्रिकल एक बार सिस्टोल करता है, जब वेंट्रिकल का एक बार सिस्टोल होगा तो ब्लड कहाँ जाएगा, ब्लड इस वेंट्रिकल से निकलकर या तो जाएगा पहुँचेगा एरोटा में, ब्लड वेंट्रिकल के सिस्टोल से या तो एरोटा में जाएगा या फिर राइट वेंट्रिकल से जाएगा पल्मोनरी आर्टरी में। तो एक सिंगल स्ट्रोक में या फिर एक बार सिंगल सिस्टोल से वेंट्रिकल कितना ब्लड पंप करता है उसको आप कहते हो स्ट्रोक वॉल्यूम। द वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड आउट बाय ईच वेंट्रिकल इन अ सिंगल कार्डियक साइकिल। भाई एक बार वेंट्रिकल का सिस्टोल मतलब एक कार्डियक साइकिल, एक सिंगल कार्डियक साइकिल जो 0.8 सेकेंड की है उसमें आपका वेंट्रिकल कितना ब्लड पंप आउट करता है उसको आप कहते हो स्ट्रोक वॉल्यूम, यानी वॉल्यूम इन वन स्ट्रोक। क्लियर? और इसकी वैल्यू आती है 70 ml। ये याद रखना आपको, एक टाइम में आपका वेंट्रिकल 70 ml ब्लड हर कार्डियक साइकिल में पंप आउट कर देता है। ये केवल एक सिंगल कार्डियक साइकिल की मैं बात कर रहा हूँ। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि आप मुझे बताओ एक मिनट में वेंट्रिकल कितना ब्लड पंप कर देता है, ये कैलकुलेट करना है। इस वैल्यू को कहते हो कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट मतलब हार्ट का आउटपुट कितना है, यानी दी वॉल्यूम ऑफ ब्लड पम्प्ड आउट बाय ईच वेंट्रिकल इन अ मिनट। एक मिनट में आपका हर एक वेंट्रिकल कितना ब्लड पंप आउट कर देता है उसको आप कहते हो कार्डियक आउटपुट। और ये कैलकुलेट कैसे करोगे, देखो आसान है। एक सिंगल जब कार्डियक साइकिल होती है, यानी एक कार्डियक साइकिल में आप 70 ml ब्लड पंप करते हो, तो आपसे पूछा जाएगा कि एक मिनट में कितना करोगे, तो आप कहोगे कि सर पहले आप बताओ एक मिनट में कितनी कार्डियक साइकिल होती है। जो हमने थोड़ी देर पहले देखा कि एक मिनट में 72 कार्डियक साइकिल होती है, 72 कार्डियक साइकिल होती है, बिल्कुल। और एक कार्डियक साइकिल में 70 ml ब्लड पंप करते हैं, तो आप कहोगे फिर आप उसको 70 से मल्टीप्लाई कर लो, है ना, सिंपल सा है। एक कार्डियक साइकिल में 70 ml ब्लड पंप कर रहा है तो एक मिनट में कितनी हो रही है, 72 कार्डियक साइकिल। तो 72 कार्डियक साइकिल में कितना ब्लड पंप आउट करेगा, तो आप इसको जब मल्टीप्लाई करोगे तो इसका आंसर आएगा 5 लीटर। कैलकुलेट करके देख लेना आप, करीब ये 5000 ml आता है ना, एक एवरेज बता रहा हूँ मैं आपको, 5000 ml के आसपास आता है। तो आप समझें इस बात को कि आपका हार्ट एक मिनट में 5 लीटर ब्लड पंप कर देता है। आप समझ रहे हो इंटेंसिटी, आपकी बॉडी में ब्लड कितना होता है, एवरेज 5 लीटर। आपकी बॉडी में जितना ब्लड है करीब वो पूरा ब्लड हर एक मिनट में आपके हार्ट से होकर निकलता है। ये पंपिंग एक्शन है आपके हार्ट का, दैट्स वाई हार्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। पूरा का पूरा बॉडी फ्लूइड, पूरा का पूरा जो ब्लड है एक मिनट में आपका हार्ट पंप कर देता है। समझ में आया? अब कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला देखें तो जो भी हमने कैलकुलेट किया, यानी 70 × 72, तो ये 70 क्या है, 70 तो हो गया स्ट्रोक वॉल्यूम, और 72 क्या है, हार्ट रेट। बाई नंबर ऑफ कार्डियक साइकिल्स इन अ मिनट इज हार्ट रेट। एक मिनट में हार्ट कितना बार कितनी कार्डियक साइकिल्स करता है, कितनी बीट्स प्रोड्यूस करता है, उसको आप हार्ट रेट कहते हो। तो ये फॉर्मूला हो जाता है स्ट्रोक वॉल्यूम इंटू हार्ट रेट। बाकी फॉर्मूला याद करने की ज़रूरत है नहीं, अगर दिमाग में कंसेप्ट अच्छे से बैठा हुआ है तो आप आराम से ये फॉर्मूला खुद ही बना सकते हो। तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे तो ये एवरेज 5 लीटर के आसपास आएगा। दिस इज कार्डियक आउटपुट। एक मिनट में आपका लेफ्ट वेंट्रिकल से 5 लीटर ब्लड एओर्टा में पहुंचता है।
नाउ बॉडी हैज़ द एबिलिटी टू ऑल्टर स्ट्रोक वॉल्यूम एंड हार्ट रेट एंड देयर बाय द कार्डिक आउटपुट। हमारी बॉडी में वो कैपेसिटी होती है कि वो एक तो स्ट्रोक वॉल्यूम को ऑल्टर कर सके मतलब चेंज कर सके, और इवन हार्ट रेट को भी चेंज कर सके। ऐसा होता है जब आप एक्सरसाइज करते हो रेगुलर, तो क्या होता है आपका हार्ट रेट बढ़ने लगता है। क्यों बढ़ने लगता है? इसलिए बढ़ने लगता है बिकॉज जब आप एक्सरसाइज कर रहे हो तो आपकी जो मसल्स है वो मसल्स कंटिन्यूस वर्क कर रही है, तो मसल्स को कंटिन्यूस एनर्जी की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। इसको कंटिन्यूस एनर्जी चाहिए। अब एनर्जी के लिए उसको क्या चाहिए होगा? उसको चाहिए होगा फ्यूल यानी ग्लूकोज प्लस ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन और ग्लूकोज कहाँ से मिलेगा? ब्लड से, और ऑक्सीजन तो एटमॉस्फेयर से लेके आनी पड़ेगी। तो हार्ट जो है इस भाई ऑक्सीजन की लगातार आपको कमी हो रही है ना, आपको ऑक्सीजन ज़्यादा चाहिए, तो हार्ट जो है अपना जो ब्लड है वो फटाफट लंग्स में भेजता है ताकि लंग्स जो है उसमें ज़्यादा अमाउंट में ब्लड पहुँचे। पहले 1 मिनट में आपकी लंग्स की कैपिलरीज में 72 टाइम्स ब्लड पास होता था। अब हार्ट रेट बढ़ गई, अब आपकी ब्लड 90 टाइम्स आपके लंग्स में से पास हो रहा है। तो जितनी बार वो ज़्यादा बार वो लंग्स में से पास होगा उतना O2 CO2 एक्सचेंज वो वहाँ पर करेगा। तो फटाफट O2 लेना है, फटाफट CO2 निकालना है, इसके लिए आपको हार्ट रेट बढ़ानी पड़ेगी। तो बॉडी आपका हार्ट रेट बढ़ा सकती है, ठीक है। ये आप पढ़ोगे एंडोक्राइन सिस्टम में, आपने पढ़ा होगा एड्रेनलिन हार्मोन होता है एक, तो एड्रेनलिन हार्मोन से ये काम होता है। उसके अलावा आपने पढ़ा होगा एक सिंपैथेटिक सिस्टम, नर्वस सिस्टम, तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम भी हार्ट रेट बढ़ाता है। तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और एड्रेनलिन ये दोनों हार्ट रेट बढ़ाने में हेल्प करते हैं। उसके अलावा आपका हार्ट स्ट्रोक वॉल्यूम भी ऑल्टर कर सकता है। और स्ट्रोक वॉल्यूम जैसे कि आप एथलीट्स की अगर हम बात करें, तो कोई एथलीट है ना जो रेगुलर, जो लोग प्रैक्टिस करते रहते हैं, रेगुलर वर्कआउट करते रहते हैं, तो ऐसे लोगों में कार्डियक आउटपुट ज़्यादा होता है एज़ कम्पेयर टू एन ऑर्डिनरी मैन। अब जैसे हम लोग हैं, हम रेगुलर वर्कआउट नहीं करते तो हमारा कार्डियक आउटपुट कम है। एथलीट्स जिनका रेगुलर एक्सरसाइज वगैरह चालू रहता है उनका कार्डियक आउटपुट ज़्यादा रहता है। तो बॉडी स्ट्रोक वॉल्यूम भी ऑल्टर कर सकता है और हार्ट रेट भी ऑल्टर कर सकता है। ये आपको दिमाग में याद रखना है, इस पे एग्जाम में क्वेश्चन आ रखा है, ठीक है। तो इसे अच्छे से समझ लें आप। चले नेक्स्ट बात करें हार्ट साउंड्स। हार्ट साउंड्स कुछ ऐसे साउंड्स जो हार्ट में प्रोड्यूस होते हैं उनको आप हार्ट साउंड्स कहते हो। और देखो आप यहाँ पर आपको दिख रहा है कि किस तरह से जो वॉल्व्स हैं, इन वॉल्व्स का फ्लैप आपस में टकरा रहे हैं। तो जब ये फ्लैप आपस में टकराते हैं तो इसकी वजह से एक साउंड प्रोड्यूस होती है, ठीक है। जैसे दो फ्लैप है ये, जिसको आप मिट्रल वॉल्व समझ लो, बाइकस्पिड वॉल्व, ये बंद है। जैसे ये फ्लैप एक दूसरे को ऐसे टकराते हैं ना बंद करते वक्त, तब एक साउंड प्रोड्यूस होती है, उसे आप कहते हो हार्ट साउंड। अब यहाँ पर देखो आप, देखो ये ट्राइकस्पिड वॉल्व राइट साइड में, ये बाइकस्पिड वॉल्व राइट साइड में, ये दोनों एक ही टाइम पे बंद होते हैं, ठीक है। तो इनके बंद होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होगा उसको आप कहते हो फर्स्ट हार्ट साउंड, S1 कहते हैं इसको, S1 या फर्स्ट हार्ट साउंड, या फिर इसको आप लब कहते हो। इसको डिनोट करने का तरीका है S1 यानी साउंड 1। कैसे प्रोड्यूस हुआ? AV वॉल्व के बंद होने से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको आप कहते हो लब साउंड। सिमिलरली ये जो वॉल्व्स है आपके सेमिलुनार वॉल्व्स, इन सेमिलुनार वॉल्व्स के क्लोज होने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस होता है उसको आप कहते हो S2 साउंड या डब साउंड। क्लियर? तो फर्स्ट साउंड कौन सा सुनाई देगा आपको? लब। सेकंड साउंड कौन सा सुनाई देगा आपको? डब। लब इज बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ AV वॉल्व्स एंड डब इज बिकॉज ऑफ क्लोजर ऑफ सेमिलुनार वॉल्व्स। तो अब आप इसको अगर वेंट्रिकुलर सिस्टोल के साथ करस्पॉन्डिंग करें कि S1 साउंड कब प्रोड्यूस होगी? S1 साउंड तब प्रोड्यूस होगी जब AV वॉल्व क्लोज होगा। AV वॉल्व कब क्लोज होता है? जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है। तो हमेशा ध्यान रखना है लब साउंड तब प्रोड्यूस होगा जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होगा। भाई वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होगा तभी जो है AV वॉल्व्स बंद होंगे। तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के शुरू होते वक्त जब शुरू होता है तब आपको S1 सुनाई देता है। चलो अब बात करता हूँ S2 की। तो S2 क्लोजर ऑफ सेमिलुनार वॉल्व्स। सेमिलुनार वॉल्व्स कब क्लोज होंगे? सेमिलुनार वॉल्व्स तब क्लोज होंगे जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल होता है। यानी आप कह सकते हो कि S2 आपको सुनाई देगा ड्यूरिंग द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर डायस्टोल। तो जब वेंट्रिकुलर डायस्टोल शुरू होगा तब S2 सुनाई देगा, और जब वेंट्रिकुलर सिस्टोल शुरू होगा तब S1 सुनाई देगा आपको। और ये दोनों क्वेश्चंस एग्जाम में इस फॉर्म में आए थे कि वेंट्रिकुलर डायस्टोल की बिगिनिंग में कौन सा प्रोड्यूस होता है और वेंट्रिकुलर सिस्टोल की बिगिनिंग में कौन सा हार्ट साउंड
प्रोड्यूस होता है। तो आपको इस हिसाब से इसे को रिलेट करते हुए याद करना है। वैसे कुछ टफ नहीं है, अगर आपको अच्छे से पता हो कि S1 कब प्रोड्यूस होता है लब AV वॉल्व्स के क्लोजर से, और अगर आपने कार्डियक साइकिल अच्छे से पढ़ा है तो आप ये आंसर भी क्लियर दे सकते थे। तो ये 2 हार्ट साउंड्स आपको सुनाई देती है। तो हर कार्डियक साइकिल में 2 प्रोमिनेंट साउंड्स सुनाई देती है, जो जिसे आप एक इंस्ट्रूमेंट द्वारा सुन सकते हो, जिसे कहा जाता है स्टेथोस्कोप। आपने डॉक्टर्स को देखा होगा, डॉक्टर्स इस तरह का एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं। ये इस इंस्ट्रूमेंट से ये हार्ट साउंड सुनते हैं। इस इंस्ट्रूमेंट को कहा जाता है स्टेथोस्कोप। क्लियर। 2 साउंड्स हैं, लब और डब। लब साउंड इज द फर्स्ट हार्ट साउंड, डब इज द सेकंड हार्ट साउंड। लब सुनाई देगी आपको AV वॉल्व के क्लोज होने की वजह से, और डब प्रोड्यूस होती है SL वॉल्व के क्लोज होने की वजह से। अभी प्रोमिनेंट साउंड्स होती है। तो जो एक हेल्दी हार्ट होता है ना, एक हेल्दी हार्ट में चाहे आप डिफरेंट इंडिविजुअल्स हो, आप मेरा चेक करें या किसी और का चेक करें, जिन जिनके हेल्दी हार्ट है उनको ये जो प्रोमिनेंट साउंड से एक तरह की सुनाई देती है। लेकिन अगर समझो किसी पेशेंट का हम ये साउंड सुने और हमें वो साउंड एबनॉर्मल फील हो, तो ये इंडिकेट करता है कि देयर माइट बी सम प्रॉब्लम विद दी हार्ट। तो इसलिए दोनों जो हार्ट साउंड्स है ये क्लिनिकल डायग्नोस्टिक सिग्निफिकेंस रखती है। डायग्नोस्टिक मतलब क्या होता है? डायग्नोसिस का मतलब होता है निदान, मतलब कि किसी बीमारी का पता लगाना, उसको डायग्नोसिस कहते हैं हम लोग। तो जब इस तरह का कोई पेशेंट आता है, कहता है चेस्ट में पेन हो रहा है, तो डॉक्टर्स उसका हार्ट साउंड सुनते हैं। तो जो क्लिनिकली सुना है ना हार्ट साउंड, तो ये क्लिनिकल डायग्नोस्टिक वैल्यू है, ये मतलब क्लिनिकली डायग्नोसिस में हेल्प आउट करती है। तो दीज आर हार्ट साउंड्स। आपको फिर भी अगर किसी तरह का डाउट हो तो मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, मेल कर सकते हो, या इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो आप मुझे। और अगर आपको लगता है कि वीडियोस काफ़ी हेल्पफुल है आप लोगों के लिए, और तो हमें सपोर्ट करें, चैनल को ज्वाइन करें, मेंबर बने। हर वीडियो के नीचे आपको ज्वाइन का बटन मिलेगा, वहाँ से आप हमारे मेंबर बन सकते हो, ताकि इस तरह के और भी बहुत सारे जो मेंबर ओनली वीडियोज़ है उसको भी आप एक्सेस कर सको। तो बस दैट्स इट। थैंक्स लॉट फॉर वॉचिंग अस।